स्टूडेंट्स, होप यू ऑल आर फाइन। टुडे वी कैन स्टार्ट ओवर लेक्चर द साइंस फैक्टर ऑफ क्लास 5, बुक 5। नाउ वी कैन स्टार्ट ओवर लेक्चर। फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू रीड द इंस्ट्रक्शंस ऑफ दीज बुक्स। व्हाट इज साइंस? Science is everything around us, okay? As a normal human beings did not understand what is science, but today I will tell you what is science and what is the advantages of science. There is no one thing that all scientists have in common, no matter when and where they lived. That is curiosity. Science is all about asking questions and then trying to find the answers. In this book, you will meet some of the greatest scientists in history. They have all made great contribution in their field. Okay, class, इस बुक में हम लोग साइंटिस्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन लेंगे. That what is science and what is the contribution of scientists and which is the contribution of scientists. The questions which scientists ask is the most important questions, that which, when, where, why, who, whom. These are some questions which scientists always think about. Humans did not always know that the earth, okay? Humans did not know always. As you know, that we can think that the earth is in square or in a straight line, okay? हम लोग ये सोच रहे थे कि जो सी दुनिया है, ज़मीन है, वो अर्थ है, वो राउंड नहीं है. एंड देयर इज़ नो ऑर्बिट्स. वी थिंक दैट अर्थ इज़ स्ट्रेट और अ रिक्टेंगल. बट लेटर ऑन द साइंटिस्ट सी दैट द पोजीशन ऑफ अर्थ इज़ कंटिन्यूसली चेंज्ड. व्हेन दे सी द अर्थ आउटसाइड स्पेस विद द माइक्रोस्कोप, a heavy microscope, they can see that the position of spaceships, the planets, the sun and the earth always change. They see that why there is dark at night and light at a day. They have many questions, that why the day comes, why the night comes, why the planets change their positions, okay? Then they start research and they now discovered that earth is not in a rectangular or a straight shape. Earth is in a round shaped. Earth is in a round shaped. And the earth and all the planets, okay? The earth and the planets move around sun, okay? That's why at a time when there is a day, the second time there is a night. For example, we know that in our earth, when there is a day in some conditions, okay, there is a day and a night. As we know that sometimes there is a night in our country, but on the other hand, we can see that there is a day in America, Canada, UAE, because the earth rotates. One time there is a day, the other time there is a night. Okay, I will explain you in short terms. कि हमारी ज़मीन पर आधे मुल्कों में सुबह होती है और आधों में रात होती है. क्यों? क्योंकि ज़मीन जौन सी है रोटेट कर रही है सूरज के गिर्द, ठीक है, और प्लैनेट्स भी. इसीलिए जब साइंटिस्ट देखते थे माइक्रोस्कोप लगा के, तो उनको नज़र आता था कि जौन से प्लैनेट्स हैं वो अपनी पोजीशंस कंटिन्यूसली चेंज कर रहे हैं. ओके, द नेक्स्ट इज ह्यूमंस did not always know how the human body worked. They found out because scientists asked themselves how it worked and then studied living people, and that humans
did not know always how to human body work. Humans, as we do not know, or are illiterate people who are not studied a science, they cannot know how our body worked and what is the circulation system, what is our food pipes, what is the digestive system, okay? But after science, we can discover that our body have many parts: heart, kidney, intestine, digestive system. We have a windpipes, okay? We have a total digestive system. The food which we cannot digest, it comes out, okay? And the food gives us energy. The heart pumps blood, okay? And we have two pipes which join. The one is mouth, from which we can take oxygen, and the other pipe is for food. Okay, there are two pipes, one which we can use for breathing and the other which we can use for eating, for our food. This is the our body. Okay, humans did not always know. As we can go in back, we can see that humans did not know why the things downfall, why the things go downs. चीज़ें क्यों गिर रही हैं, हम क्यों ज़मीन पर चल रहे हैं, why we are walking on earth. The reason of this is because of gravitational force. Once day a scientist Newton sit and thinks about it. Scientist Newton sitting behind a tree और अंडर अ ट्री. साइंटिस्ट जो सा था न्यूटन, वो दरख्त के नीचे बैठा हुआ था. उसने देखा दैट एप्पल फॉल्स, कि एप्पल जो सा वो गिर गया. उसने सोचा कि ये क्यों गिरे, ये ऊपर भी तो जा सकता था. फिर उसने इस पर रिसर्च की, फिर उसको पता चला दैट अर्थ हैव अ ग्रेविटेशनल फोर्स विच पुल्स ऑल द ऑब्जेक्ट विच हैव मैसेस. द अर्थ पुल्स ओनली द ऑब्जेक्ट्स विच हैव देयर मैस, विच हैव मैस. जिन चीज़ों का वज़न होता है, वेट होता है, ग्रेविटेशनल फोर्स जो ज़मीन के अंदर होती है, वो उन्हीं को खींचती है. आप देखिए, हम ज़मीन पर चलते हैं, लेकिन जब हम अपना फुट उठाते हैं तो हम आराम से उसको उठा पा रहे हैं. लेकिन देखिए पहाड़, माउंटेन्स कितने सख्त तरीके से ज़मीन से लगे हुए हैं, क्योंकि वो ज़्यादा हैवी हैं, हमसे ज़्यादा हैवी हैं, इसीलिए उन पर ग्रेविटेशनल फोर्स भी ज़्यादा अफेक्ट करती है. Now there are some tasks. What is the center of the earth made of? ज़मीन का जो सा center है वो किस चीज़ से बना हुआ है? Where do birds go when they migrate? जो से परिंदे हैं वो कहाँ जाते हैं और क्यों migrate करते हैं, कब migrate करते हैं? हम तो ऐसे कह देते ना normally कि बस इस मौसम में परिंदे आ जाते हैं, इस मौसम में चले जाते हैं. लेकिन ऐसा क्यों होता है? हम लोग नॉर्मल ह्यूमन बींग्स बस ये सोचते हैं कि हाँ वो आ रहे हैं, वो जा रहे हैं, इस टाइम में वो आएंगे, इस टाइम में वो चले जाएंगे. बट द साइंटिस्ट थिंक वाई दे कम, वाई दे लीव, व्हाट इज़ द टाइम, व्हाट आर द कंडीशंस. ओके, वाई इज़ द स्काई ब्लू, हैव वी एवर थिंक अबाउट इट, वाई इज़ द स्काई ब्लू. सो आई कैन टेल यू द रीजंस. बर्ड्स माइग्रेट क्यों करते हैं? जस्ट बिकॉज ऑफ द वेदर कंडीशंस. एज वी कैन सी दैट ऑन द प्लेसेस वेयर द बर्ड्स लिव, इफ देयर इज सो कोल्ड, दे कैन माइग्रेट इट फ्रॉम कोल्ड प्लेसेस टू द हॉट प्लेसेस फॉर लेइंग एग्स, अंडे देने के लिए माइग्रेट करते हैं. जब जहाँ से उन्होंने माइग्रेट किया होता है, उस कंट्री की कंडीशंस, उस जगह की सही हो जाती हैं, फेवरेबल हो जाती हैं इन्वायरमेंट, तो वो दोबारा से माइग्रेट करके वापस चले जाते हैं विद देयर बेबीज. वाई स्काई ब्लू, आसमान नीला क्यों है? द रीज़न इज़ दैट वी नो दैट देयर आर सम रेज विच कम फ्रॉम सन. एज वी नो दैट वन लेयर
वन लेयर कैन कवर द अर्थ, एक लेयर ने ज़मीन को कवर किया हुआ होता है, दैट लेयर इज एटमोसफेयर. वेन द सन लाइट कम्स फ्रॉम एटमोसफेयर द लाइट स्कैटर्स, रोशनी फैल जाती है, मुख्तलिफ डिफरेंट कलर्स की रोशनी आती है सूरज से और वो फैल जाती है. उसमें से जो सी ब्लू लाइट होती है वो सबसे ज़्यादा फैलती भी है और सबसे ज़्यादा उसका कलर भी होता है, इसीलिए हमें स्काई ब्लू कलर का नज़र आता है, येलो ऑरेंज कलर का नज़र नहीं आता. ठीक है, ये दो टास्क मैंने आपको बता दिए हैं कि बर्ड्स माइग्रेट क्यों करते हैं, स्काई ब्लू क्यों होते हैं. अर्थ का सेंटर किस चीज़ से बना होता है ये आपने मुझे बताना है. वेन द बेस्ट टाइम टू प्लांट सीड्स, पौधे लगाने का सबसे बेहतरीन टाइम, गुड टाइम कौन सा होता है ये आपने मुझे बताना है. ये और ये दोनों आपके टास्क हैं, आपने मुझे रिटर्न फॉर्म में करके देने हैं और मुझे पिक्चर्स सेंड करनी है इनकी. ठीक है, और अपने लेक्चर्स को कंटिन्यू करें, मस्ट स्टडी, साइंस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड वेरी इंटरेस्टिंग. टिल देन अल्लाह हाफिज़.